हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों यदि आप भी फेसबुक यूज करते हो और आप लोग दोस्तों किसी का स्टोरी देखते हो तो इसमें दोस्तों साउंड नहीं सुनाई देता। आप लोग देख सकते हो, मैं यहाँ पे कोई भी स्टोरी यहाँ पे देखने की कोशिश करता हूँ बट यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। अगर आपको इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, कैसे इसे ठीक कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग को ये प्रॉब्लम आ रहा है जब से अपना फेसबुक अपडेट किया है। अगर आपने भी अपना फेसबुक को अपडेट किया है लेटेस्ट वर्जन में तो दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम जरूर देखने को मिलता होगा। तो कैसे इसे ठीक करना है आज के इस वीडियो में आपको A to Z प्रोसेस बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको छोटा सा काम कर लेना है। यदि आपने हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। यदि आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं तो आप लोग इस टेलीग्राम को मत ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे स्टोरी ओपन करना है। स्टोरी ओपन करने का दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो, आपको यहाँ पे वॉल्यूम का बटन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे वॉल्यूम बटन यहाँ पे आपको प्रेस करना है। आपको यहाँ पे देख सकते हो वॉल्यूम बटन जैसे प्रेस करेंगे आप दोस्तों देख सकते हो मेरा जो साउंड यहाँ पे आने लगा है, आप लोग देख सकते हो। तो सबसे पहले यही चेक करना है कि आपने वॉल्यूम बटन को, मीडिया वॉल्यूम बटन को पे पूरा करके रखा है कि नहीं, तभी आपका दोस्तों यहाँ पे साउंड सुनाई देगा। आप लोग देख सकते हो मुझे यहाँ पे साउंड सुनाई देने लगा, आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो आपको दोस्तों सबसे पहले यही चेक करना है कि आपने मीडिया वॉल्यूम को यहाँ पे पूरा फुल करके रखा है कि नहीं। तो सबसे पहले आपको ये चेक कर लेना है। अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, और आपका ये सॉल्व नहीं होता है तो चलिए मैं आपको सेकंड मेथड के बारे में बताता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिंपल से यहाँ पे आप लोगों को फेसबुक सर्च कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे फेसबुक सर्च कर लेता हूँ। फेसबुक सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपल से यहाँ पे फेसबुक को अपडेट कर लेना। अगर आपने फेसबुक को अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फेसबुक को अपडेट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे फेसबुक को अपडेट कर लेता हूँ। आपको दोस्तों यहाँ पे फेसबुक को अपडेट कर लेना है। फेसबुक को अपडेट करने का सिंपल से अपना फेसबुक को यहाँ पे थोड़ा देर टच करेंगे, उसके बाद ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पे ऐप इन्फो वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐप इन्फो वाला ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो आपको यहाँ पे स्टोरेज एंड कैचे का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो सिंपल से आप लोग यहाँ पे कैचे वाला ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे नीचे में आपको क्लियर कैचे का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्लियर कैचे कर लेना है। आपको यहाँ पे क्लियर डेटा नहीं करना है। यदि आपका क्लियर डेटा करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो आपको यहाँ पे क्लियर स्टोरेज भी करके देखना है। उसके बाद अपना फ़ोन में लॉगिन कर लीजिएगा अपना फेसबुक को, तो दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करके दिखता हूँ कि फेसबुक अपडेट हुआ है कि नहीं। आप लोग देख सकते हो मेरा जो फेसबुक है वो 100% अपडेट हो चुका है। अपडेट होने का सिंपल से यहाँ पे ओपन वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। ओपन वाला ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो हमारा जो फेसबुक है यहाँ पे ओपन हो चुका है। उसका आपको स्टोरी वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे चेक करना है कि आपके स्टोरी पे साउंड आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो मेरे स्टोरी पे साउंड आ रहा है। मैं जिसका भी स्टोरी देख रहा हूँ यहाँ पे साउंड मुझे यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग बहुत ही आसानी से इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आपको यहाँ पे थ्री लाइन वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट। ठीक है, तो आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपल से आपको यहाँ पे ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओके वाला ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है और नीचे में देख सकते हो क्रिएट रिपोर्ट प्रॉब्लम का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो सिंपल से आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। तो सिंपल से आप लोग यहाँ पे इंक्लूड वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। इंक्लूड वाला ऑप्शन पे क्लिक करने का आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों आपको देख सकते हो स्टोरी का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पे स्टोरी वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे लिखना है आपको डियर फेसबुक। ठीक है, डियर फेसबुक टीम आपको लिखना है दोस्तों डियर फेसबुक टीम स्टोरी म्यूजिक नॉट वर्किंग प्रॉब्लम। ठीक है, आपको इस तरह से लिख देना है। उसका लिखने के बाद आप लोग यहाँ पे अपलोड फ्रॉम फोन वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपना प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट ले लेना है। उसका अपलोड वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सिंपल से यहाँ पे कर देना है। आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। आपको यहाँ पे रिपोर्ट कर देना है। फेसबुक में हेल्प सेंटर में जाके आपको यहाँ पे रिपोर्ट कर देना है। रिपोर्ट करने का दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है ये 100% सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। ये दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आशा करते हैं वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। शॉपिंग करते तो आप लोग इस टेलीग्राम को मत ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट साथ के लिए। टेक केयर।